वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और गर्मी की लहर, फिर भी अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर दें। अब आपको करा रहे हैं कबूतरों का थोड़ा सा शौक़, लका पिजन्स दिखाते हैं। इंशाल्लाह आपको ब्लॉग पसंद आएगा, पूरा देखिएगा, बगैर स्किप करे देखिएगा, इंशाल्लाह मज़ा आएगा। शौक़ करें दोस्तों। भाई कितने की जोड़ी है? इसके क्या मांग रहे हो भाई? इसके 1200। अकेले पीस के, पेयर के? मेल है फीमेल है? नर मादा है? मेल है। मेल है। पट्ठा लग रहा है। नहीं देखो जरा इसको, माशाल्लाह। वो जीप देखो, ये देखो, ये पट्ठा है। माशाल्लाह सारे दोनों जोड़े फुल तैयार हैं। इसका किसके साथ है? इसका ये मालिक है। कौन सी? ये चोटीदार। पेयर के क्या हो जाएंगे? क्या दोगे? बताओ ना। 2200 रुपये। सारे फ्रेश। सही देखो। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को ब्लॉग पसंद आया होगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट ब्लॉग में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।